अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज आपको ब्लूटूथ का बटन चेंज करके दिखाएंगे कैसे करते हैं। इसका बटन इसमें लगाना है। ये ठीक है, ये ख़राब है। ये आपको इसका बटन निकालेंगे और चेंज करेंगे। अभी इसके खोलते हैं। इसे आस्ता से खोलें, नाखून के साथ लॉक होते हैं। ये देखें, इस तरह का लॉक होता है। इसे काट लेते हैं। काटने के बाद इसे निकालें। ये निकल गया। अब इसको खोलेंगे। ये तो ख़राब थी। अब इसे आस्ता से खोलते हैं। ये देखें, ये खुल गई है। ये बटन उठाएंगे, जहाँ पे लगा देंगे। पहले चेक करेंगे, ठीक है, फिर ठीक है। देख लिया। इसके ऊपर भी बटन नहीं है, जो कि ख़राब हो चुका है। इसका उतारेंगे, इस पे लगा देंगे। ये देखें, बटन उतार लिया है, क्योंकि ये चल नहीं रहा। ये देखें, इसको इसके ऊपर से आस्ता से लगा देंगे। लग चुका है। और इसके बाद इसके ऊपर थोड़ी सी टेप लगा देंगे, क्योंकि ये दोबारा हिले ना अपनी जगह से। थोड़ी सी टेप लेंगे, इसे सेट करेंगे थोड़ा सा। ये लगा दिया। जब इसे चेक करते हैं चलती हुई या नहीं। ओके, चल रही है। अब इसे आस्ता से इसका ये वाला बटन भी लगाते हैं, निकल गया था। इसकी साइड बदलते हैं। ये आस्ता से लॉक इसमें फंसा दें। कि लग गई है। अब इसे चेक करते हैं, बंद भी होती है। और ओके, ये ठीक हो चुकी है। ख़राब थी, ये ठीक हो गई है। इसका पुर्जा निकाल के। ओके, शुक्रिया दोस्तों। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी हर आने वाली वीडियो को देखें। ओके, शुक्रिया।